देखें ये बर्ड उड़ रहा है इस टाइम। ये बर्ड इस टाइम पब्लिकली उड़ रहा है। ये देखें ये उड़ रहा बर्ड, अभी मेरे पास से होके गया। ये समंदर है, आगे खुला मैदान है, ये कहीं पे भी जा सकता है, पर ये नहीं, कहीं नहीं जाता, ये वापस इनके पास ही आएगा। ये देखें ये देखें उड़ रहा, एंजॉयमेंट कर रहा है फुल टाइम। ये भी समंदर पे एंजॉय कर रहा है, समंदर पे एंजॉय कर रहा है फुल टाइम। ये देखें फुल टाइम एंजॉय कर रहा है, कह रहा है अब नहीं मैंने आना। वो आ गया आ गया आ गया आ गया आ गया आ गया आ गया।